वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों आज मैं आपको बताऊँगा कि सुबह सिर्फ लकी पैकेट के ज़रिए हैक कैसे करते हैं। दोस्तों ये बहुत सिंपल है, बस आप मुझे फॉलो करते रहें। ये देखें, ये लकी पैकेट का आइकन है, इसका डाउनलोड का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। सबसे पहले आपने देखें ये सुबह सब के आइकन पे क्लिक करना है। यहाँ लिखा है ओपन मेन्यू ऑफ पैकेज, इस पर क्लिक करना है। क्रिएट मॉडिफाइड एपीके फाइल्स, इस पर क्लिक करना है। ये चौथे नंबर पे दोस्तों देखें एपीके रीबिल्ड, ये इससे क्लिक करना है। आपने किसी बटन को इस पर टिक नहीं करना या क्रॉस नहीं करना, या रीबिल्ड द ऐप कर देना है। दोस्तों यहाँ प्रोसेसिंग हो रही है, इसलिए 2 से 3 मिनट ले सकते हैं। जितनी देर ये हो रही है उतनी देर आपको दोस्तों को ये बता दूं कि सुबह सिर्फ है का इसका एक और अलग तरीका भी है। वो आप गूगल में जाके ब्राउज़र, अपने मोबाइल के ब्राउज़र में जाके वहाँ लिखें सुबह सिर्फ एपीके मोड फ्री डाउनलोड, ठीक है ना। मोड लिखेंगे तो मोड प्ले स्टोर पे नहीं आएगा या कुछ चीज़, ये गूगल पे लिखना है आपने। मोड लिखेंगे तो उस गेम को डाउनलोड कर लेना, वहाँ ऐप आएगा, ठीक है ना। मोड को क्लिक करेंगे तो आपको गेम इंस्टॉल करेंगे तो उसके अंदर ऑलरेडी सब कुछ होगा। ये उतनी देर ये हो रही है, प्लीज़ वेटिंग का ऑप्शन आ रहा है, हो रहे थे। दोस्तों ये देखें, ये लिखा आ गया, यहाँ सक्सेस लिखा आ गया 2 जगह पे, लेकिन आपने यहाँ ओके नहीं क्लिक करना है, गो टू फाइल पे क्लिक करना है, तो ना यहाँ सुबह से इस पर क्लिक करना है, या अनइंस्टॉल एंड इंस्टॉल पे क्लिक करना है। तो ज़्यादा लोड कर दिया। ओके, तो आपने बुलाया है, नंबर बता दिया मुझे। ये तो 83 82 90 977 आपकी बोल उधर आपकी बोल रहा है। 0 से 33 82 978। हाँ 977 हाँ। ये डाउनलोड होगी, इसे ओपन कर लेना।
दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं मतलब कॉइन्स वगैरह कुछ भी नहीं है, लेकिन शॉप में जाना है। शॉप में ये सारी चीज़ें सस्ती हो जाएंगी। स्टोर में गए, अब ये 12,000 का 0 चाहिए, 5 नोट बता रहा है, इस पर क्लिक करना है। कॉन्टैक्ट हो रहा है कोई, देखें हो गया। अब देख लें कॉइन्स 12,000 हो गए। फिर मैं ऐसे करता हूँ, देखिए 24,000 हो गया, ठीक है ना। अब मैं ऐसे करता हूँ, कॉन्टैक्ट हो रही है दोस्तों। इससे पहले अगर आपके पास आया यस या नो का ऑप्शन, उस पर यस करना है आपने। ये दिखाता हूँ, देखिए दोस्तों मेरे पास कॉइन ज़्यादा से ज़्यादा हो ही जा रहे हैं। ये देखें, ये मैंने क्लिक किया, ये देखें यस या नो का ऑप्शन आया, आपने यस करना है। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। जिस दोस्त ने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया उसको प्लीज़ लाइक कर दे और मेरे ग्रुप को सब्सक्राइब लाजमी कर दें। शुक्रिया दोस्तों।